बिसमीम्स असलम व्यवर्स राइम किचन में आपको खुशामजीदीदीद कहते हैं आज हम आपके साथ चिकन पकौड़ा बनाने की रेसिपी शेयर करेंगे ये बहुत ही मज़े का बनता है आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने फ्रेंड फैमिली मैंबर के साथ इसको शेयर करना जो हमारे चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए चैनल के ऊपर डिफरेंट स्नैक्स की रेसिपी अवेलेबल हैं प्ले के थ्रू आप उनका विज़िट कर सकते हैं ये देखें माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त बनते हैं आप लोग इसे ये ग्रीन चटनी के साथ दही वाली सब्ब चटनी इसके साथ सर्व कर सकते हैं इसकी रेसिपी भी चैनल पे अवेलेबल है इसके लिए सफ़ेद सिरका और नमक लेना है इसको आप मिक्स करके सिरके के अंदर नमक को और चिकन को लगा के एक घंटा के लिए रख दें और फिर इसको अच्छे तरीके से धो लें यह देखें। इस तरह आपने सिरके के अंदर नमक मिक्स करना है और चिकन को लगा के एक घंटे के लिए छोड़ देना है उसके बाद फिर इसे धो लें एक घंटे के बाद आप चिकन को धोलिए इसके साथ ये एक चुटकी जर्दा रंग है सूर्ख मिर्च पाउडर नमक हल्दी पाउडर नमक डाल दें चिकन के अंदर हल्दी पाउडर सूर्ख मिर्च पाउडर और ज़रदा रंग अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल दें और अब इसको आपने पकने देना है चूल्हे के ऊपर पानी इसमें थोड़ा डालना है और इसी पानी को इसके अंदर खुश करना है ढकना दे के इसको अच्छे तरीके से गला लें पानी इसी के अंदर आपने खुश कर देना इसका चैनल के ऊपर डिफरेंट स्नैक्स चटनी और रब्बों की रेसिपियाँ अवेलेबल हैं आप लोग प्ले लिस्ट के थ्रू उनका विजिट कर सकते हैं प्ले लिस्ट के लिंक डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में दिए हुए ये देखें बिल्कुल ये इसके अंदर पानी खुश्क हो चुका है और चिकन हमारा जो तैयार हुआ है अब इसके पकौड़े बनाएंगे ये देखें चिकन तैयार किया हुआ था अब इसके साथ बाकी इंग्रेडिएंट नोट कर लें चिकन है इसके साथ दही है बेसन है थोड़ा सा जरदा रंग है इमली का गुदा है हल्दी पाउडर और चाट मसाला ज़ीरा पाउडर धनिया पाउडर कुटी ही लाल मिर्च और थोड़ा सा नमक नमक असवेजा के डाल लें क्योंकि नमक हम पहले भी इसमें डाल चुके हैं अब एक बर्तन में पहले बेसन डाल दें अब बेसन के अंदर जो मसाले थे वो डाल देने आप पहले खुश्क मसाले सारे डाल के उसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लें बेसन में अब इसमें इमली का गुदा डाल दें और दही ये देखें इस तरह इसको तैयार कर लेना है अब इसमें चिकन डाल के इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर दें ताकि ये बेसन सारा चिकन के ऊपर लग जाए ये देखें। लगा लिए इसके बाद जैसे ही घी गर्म हो जाए अच्छे तरीके से इसमें अब इनको तल लेना है हमने इसका टेस्ट बहुत मज़े का होगा क्योंकि अंदर से भी हमने इसको पकाया है पहले और इसके अंदर मिर्च और मसाले वगैरह डाले थे चिकन के जितने भी पीसेस हैं उनके अंदर तक टेस्टिस का गया हुआ है रेसिपी को आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने फ्रेंड फैमिली मेबर के साथ उसको शेयर भी करना ये देखिए ऊपर लेयर बन गई इसकी और अंदर से भी ये पका हुआ है और बहुत मज़े का इस तरह से जितना भी चिकन था पीसीस थे उन सबको आपने फ्राई कर लेना है तरह से सारे जो पीसी थे उनको आप लोगों ने फ्राई कर लेना है रेसिपी को मुकम्मल फ़ॉलो किया करें जिस तरह से हम आप लोगों को बताते हैं फिर इंशाल्लाह बिल्कुल अच्छा टेस्ट बनेगा चिकन की चैनल के ऊपर बहुत सारी रेसिपी हमने अपलोड की हुई हैं तो आप लोग उसको भी ज़रूर देखें और उनको भी ट्राई करें और हमें कमेंट करके बताया करें चिकन पकौड़े जो है रेडी हो चुके हैं आप लोग इसे केचप के साथ चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं तो इमली की चटनी पुदीने की चटनी ये चटनियाँ भी हमने चैनल के ऊपर शेयर की हुई हैं तो आप लोग उसको भी ज़रूर ट्राई करें और अपने फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर के साथ इसको शेयर करें तो रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने फ्रेंड फ़ैमिली मेम्बर के साथ शेयर भी करना अल्लाह ताला हमें आसानियाँ ताफ़रमाए और आसानियाँ तकसीम करने की तोफ़ी ताफ़रमाए दुआओं में याद रखिएगा जजाकल्ला